जो करना है अकेले करना सीख लो, क्योंकि वक्त बदलते देर नहीं लगती और लोग साथ छोड़ते देर नहीं लगाते। आज जो तुम्हारे साथ हैं जरूरी नहीं कल भी वही हो, इसलिए खुद पर भरोसा रखना सीखो, खुद के लिए खड़े रहना सीखो। अकेले चलना मुश्किल जरूर होता है, पर वहीं तुम्हें सबसे ज्यादा स्ट्रांग बनाता है। और सच ये है, जब तुम अकेला जीतना सीख जाते हो तो फिर किसी के साथ या जाने से तुम्हारी जिंदगी रुकती नहीं।